बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट सांघातिक बात्या तेज सांघातिक बात्या माड़ी आसुछि भयंकर बेगरे माड़ी आसुछि बात्या मेलिसा 300 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन करिब छारखार एपटे राज्य में बात्या मंथा प्रभाव मंथा चली जाइछि सत हेले आगको पुणी आसुछि बड़ वर्षा आज काली प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग सेपटे पुणी नवेम्बर में घूर्णिबलय आसंता 3 तारिख पुणी एक घूर्णिबल नहीं सतर्क सूचना जारी जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछन्ते आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ने नुआ ही वीडियो देखुछन्ते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करहाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतो तबे मेलिसा हरिकेन अटलांटिक इतिहास शक्तिशाली हरिकेन मेलिसा गतकाली घंटाप्रति 120 किलोमीटर बेगरे बहिबा आरंभ करथिला तेबे 24 घंटार यार गति घंटाप्रति 225 किलोमीटर को बढ़िथिला तेबे परे यार गति 260 किलोमीटर होइथिला फल यह कैटेगरी 5 बात्यारे परिणत होइथिला जमाइका ठू नेई क्यूबा बाहामास पर्यंत सहर गुड़िक जलमग्न हेबा परे सबुठु खराब स्थिति देई गति करुछे तेबे विपर्यय परिचालना संस्था अनुसायी हाइती डोमिनिकान गणराज्य क्यूबा एवं बाहामास सबुठु अधिक क्षति सहिछन्ते सेठारे गछ विद्युत खुंट उपुड़ा सहित जोगाजोग व्यवस्था ठप हो जाइछे जमैकार बात्या मेलिसा जोगु 15 लाख पर्यंत लोक सीधासलख प्रभावित हेबा नै इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ द रेड क्रॉस पक्षरु आकलन कर जाइछे क्यूबार अधिकारी माने कहिसंती घर भुसिड़ी जा सहित पहाड़िया रास्ता अवरोध हेबा सहित कोठा घरर छात उड़ी जाइछे जहाँ दक्षिण पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम में सर्वाधिक क्षयक्षति घटाइछे कहुचे अटलांटिक इतिहास रे 1851 रु एभली शक्तिशाली हरिकेन केबे सृष्टि होइनथिला याकू कैटेगरी 5 प्राकृतिक विपर्यय बोली कहुचे 1969 रे ओडिशा रे होइथवा महाबात्या ठारू बहु गुण रे शक्तिशाली मेलिसा लैंडफॉल पूर्व अमेरिका वायुसेनार हरिकेन हंटर टीम मेलिसार आखि भीतर को पशि तार फोटो और वीडियो रेकर्ड करथिले जहाँ सोशल मीडिया रे बेस भाइराल होबार लगी जमाइकार अंटा भांगिला मेलिसा तेबे कारिबियान देश जमाइकार गतकाली राति तांडव रचिछि शक्तिशाली बात्या मेलिसा राति प्राय 10:40 यह लैंडफॉल करने सहित ध्वंस लीला रचिथिला घर द्वार भांगा सहित गछ और विद्युत खुंट आदि उपुड़ी पड़ा बात्या मेलिसार घंटा पिछा बेग 185 माइल बा पाखापाखि 300 किलोमीटर रही शताब्दी मध्य यह सबुठारु शक्तिशाली बात्या बोली कहुछि जमाइकार 3 हाइती 25 और डोमिनिकान रिपब्लिक रे जनकर मृत्यु घटिथिला यार प्रभाव में क्यूबार 6 लाख और जमाइकार 28,000 रु अधिक लोकों को स्थानांतर कर जातिसंघ मेलिसा को शताब्दीर सबुठारु शक्तिशाली बात्या अभिहित करिछे जमाइकार तांडव रचिया पूर्व यह प्रथमे हाइती और डोमिनिकान रिपब्लिक रे ध्वंस लीला रचिथिला एबटे गत 24 घंटा मध्य संपूर्ण राज्य में वर्षार प्रभाव देखा मिलिबो दक्षिण और उत्तर ओडिशार किछि जिला यथा मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर कलाहांडी सहित रायगड़ा गंजाम गजपति समेत उत्तर ओडिशार सुंदरगढ़ केन्दुझर बालेश्वर भद्रक मयूरभंज जिले में प्रबल वर्षा रेकर्ड होइछे या सहित सर्वाधिक 45 रु 55 आवश्यक स्थले 65 किलोमीटर प्रति घंटा बेगरे पवन मध्य अनुभूत हेबो सेहिभଳି आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर उपकूल ओडिशार विभिन्न जिला सहित उत्तर अभ्यंतरीण जिला गुड़िकरे वर्षार प्रभाव देखा मिलिबो यह सहित बिजुली घड़घड़ी और झटका पवन अनुभूत हो तेज आसंता काली समान स्थिति रहिबा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र से आसंता काली संध्या पर्यंत समुद्र अशांत रहिबो सेथिपई समुद्र मध्यकु जिबाकु मत्स्यजीवी को बारण करिछि विभाग।